गाइस, कैसे हो आप सब लोग। आई होप आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस यार, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है बट बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार भी है। तो गाइस यार, आज हम बनाने वाले एक पेपर क्राफ्ट एरोप्लेन। जी हाँ गाइस, वो भी लॉन्चर के साथ में। तो गाइस चलो बिना टाइम वेस्ट किए फटाफट से बनाना स्टार्ट करते हैं और फिर उसे उड़ाते हैं, देखते हैं वो कैसी उड़ती है।